जलंधर की पब्लिक, आज जा रहा हूँ अपने अंधेरी जुहू बीच। तो चलो लेट्स गो, मजा आएगा। देखो भाई लोग, जुहू बीच में थार से भी जा सकता था, लेकिन ट्रेन में ट्रैवलिंग करने का मजा ही कुछ है। देखो भाई लोग, अंधेरी पहुंच चुके हैं, तो अभी बाहर निकलते हैं और ऑटो पकड़ते हैं फटाफट। देखो भाई लोग, आया था जुहू बीच देखने, लेकिन आते ही साला बारिश आ गई। क्या ही बोलूं, लेकिन व्यू एक नंबर है।